الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم صدق الله العظيم بزرگوں اور بھائیو اس دنیا کے اندر انقلابات حادثات واقعات اور تبدیلیاں یہ آتی رہتی ہیں اور یہ نظام قدرت ہے حالات کا بدلنا کبھی حالات کا موافق ہو جانا کبھی حالات کا مخالف ہو جانا کبھی امن کبھی بد امنی کبھی فراخی کبھی تنگی یہ مختلف حالات ہیں جو ہمیشہ سے پیش آتے رہے ہیں اور جب تک قیامت نہیں آئے گی یہ حالات آتے رہیں گے اور اسی تبدیلی کا نام خاتمہ ہے اور فنا ہونا ہے جو چیز بدلا کرتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور جو چیز نہیں بدلا کرتی وہ ہمیشہ باقی رہتی ہے جنت میں حالات نہیں بدلیں گے ایک طرح کے حالات اس لیے کہ وہ ہمیشہ باقی رہنے والی جگہ ہے گناہگاروں کے لیے اللہ کے منکر نافرمانوں کی جگہ جہنم ہے وہاں حالات نہیں بدلیں گے بلکہ وہاں ایک طرح کی حالت رہے گی کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب اللہ فرماتے ہیں کہ جہنم میں جب لوگ جلائے جائیں گے اور ان کی چمڑیاں ادھر جائیں گی اللہ فرماتے ہیں کہ ایک چمڑی جلے گی دوسری ہم پیدا کریں گے پھر جلے گی پھر پیدا کریں گے بدلنا ہوں ہم بدلتے رہیں گے کیوں لِيَذُوقُ الْعَذَاب تاکہ اللہ کے عذاب کا مزہ چکھتے رہیں تو حالات ایک جیسے اس دنیا میں ہو ہی نہیں سکتے وہ تو دوسری زندگی ہے جو آخرت کی زندگی ہے جہاں حالات نہیں بدلیں گے جنتیوں کے لیے راحت ہے راحت کے حالات نہیں بدلیں گے جنتیوں کے لیے اللہ کی نعمتیں ہیں محلات ہیں حور عین ہیں وہاں حالات نہیں بدلیں گے ایک جیسے حالات اور یہ دنیا یہ ختم ہونے والی ہے پہلے بھی نہیں تھی بعد میں بھی نہیں رہے گی تو یہاں حالات بدلتے رہتے ہیں اور یہ بھی
قدرت کے حکیمانہ نظام کے ماتحت ہے, اللہ کا نظام ہے. لیکن اس وقت جب حالات مشکل ہوں, ناموافق ہوں, دشواریاں ہوں, فتنے ہوں, مصیبتیں ہوں, اس وقت ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ حق تعالی شانہ نے اسی آیت میں اسے بیان فرمایا ہے. اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم. ایمان والو, علیکم انفسکم, تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم جمے رہو, تم اپنے آپ پر نظر رکھے رہو. علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم. گمراہ لوگ, بہکے ہوئے لوگ, دین و اسلام کے دشمن, لا یضرکم, وہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم, اگر تم ہدایت پر جمے رہے, اگر تم دین پر جمے رہے, تمہاری زندگی اسلامی زندگی بنی رہی, تم اللہ کے دین کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رہے, تو دنیا کی دشمن طاقتیں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی. اور پھر اللہ نے فرمایا اللہ مرجعو, پھر موت سب کو آنے والی ہے, ظالم بھی مرے گا, مظلوم بھی مرے گا, حاکم بھی مرے گا, محکوم بھی مرے گا, کرسی اقتدار والے کو بھی موت آئے گی. اب فٹ پاتھ پر جو فاقہ کی زندگی گزار کر اپنی زندگی گزارتے ہیں انہیں بھی مرنا ہے. اللہ مرجعکم, اور کہاں جانا ہے؟ اللہ کی طرف سب کو لوٹ کے آنا ہے. پھر تو ہم بتا دیں گے, پھر ہم فیصلہ کریں گے. دنیا میں ظالمانہ فیصلہ ہوتا ہے, ہونے دو, اپنی مضبوطی سے اپنے آپ پر جمے رہو. تمہارے قدم کے اندر ڈگمگاہٹ, دہشت, خوف, کمزوری نہیں آنی چاہیے, جمے رہو. پھر تو سب میرے پاس آ جائیں گے, موت سب کو آئے گی. اب پھر ہمارے پاس آئیں گے تو فیصلہ ہم کریں گے, اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا قیامت کے دن کہاں ہیں دنیا کے ظالم, کہاں ہیں دنیا کے حاکم جو اپنی رعایا کے ساتھ ظلم کرتے تھے, کہاں ہیں دنیا کے وہ لوگ جو میری طاقت و قدرت اور خدائی اور الوہیت کے انکار کرتے تھے, کہاں ہیں؟ سب پھڑے ہوں گے, سب موجود ہوں گے, کسی کی آواز نہ نکلے گی, کوئی نہ بولے گا. ظالم بھی خاموش, مظلوم بھی خاموش, حاکم کی زبان بھی بند, مظلوم بھی گنگا, سب خاموش, کوئی نہ بول سکے گا. اللہ فرمائیں گے کہاں ہے دنیا کے گھمنڈی لوگ, تکبر کرنے والے لوگ, سینہ تان کر اپنی طاقت پر, اپنی حکومت پر, اپنی سلطنت پر اترانے والے اور اکڑنے والے لوگ کہاں ہیں؟ خاموش, فضا پر سکوت طاری ہے. اب خدا کا فیصلہ ہوگا. کیا فیصلہ ہوگا؟ قرآن کہتا ہے
अल्लाह फरमाएगा वम्ताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, ऐ दुनिया के बागियों, ऐ दुनिया के मुजरिमों, ऐ दुनिया के अंदर जालिमाना निजाम को चलाने वालों, और ऐ मजबूरों, ऐ ईमान वालों, ऐ हिदायत पर जमने वालों, वम्ताज़ुल यौम, आज अलग अलग हो जाओ, आज छटाई का दिन है, आज अलग अलग हो जाओ, वम्ताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून, ऐ मुजरिमो तुम्हारी सफ अलग है, और ऐ मजलूमो तुम्हारी सफ अलग है। अल्लाह ताला फरमाते हैं तीसवें पारे की पहली सूरत सूरे नबा के अंदर अल्लाह फरमाते हैं इन यौमल फसल का मीकाता, आज जालिम भेस बदल कर अपने को मजलूम कह रहा है, ना इंसाफी ना हक हक तलफी करने वाला भेस बदल कर अपने को मुजरिम बता अपने को जो मजलूम बता रहा है, यहां हक बातिल झूठ और सच जुल्म और मजलूमियत यहां सब मिले जुले हैं, भेस बदले हुए हैं। अल्लाह फरमाता है कि हमसे नहीं छिप सकता, इन यौमल फसल का मीकाता, वो एक दिन आएगा कि जब छटाई हो जाएगी, अल्लाह की तरफ से वो दिन मुतय्यन है, हक अलग हो जाएगा, बातिल अलग हो जाएगा, मजलूमों की सफ अलग होगी, जालिमों की सफ अलग होगी, इन यौमल फसल का मीकात, एक वक्त हमने मुतय्यन किया है, दुनिया में हमने ढील दी है, दुनिया में हमने मौका दिया है कि देखें जालिम कहां तक जाता है, अब मजलूम कहां तक दबते दबते आता है, और फिर उसके बाद जब मजलूम अपने जुल्म से आजिज आ जाता है और मजलूम कराह उठता है और उसके दिल से आह निकलती है, तो कभी कभी अल्लाह अपना फैसला दुनिया में जाहिर फरमा देते हैं, मजलूमों की आहें, मजलूमों की कराहें, उनकी उनके दर्द, उनकी बेबसी ज़ाया नहीं होती। नबी करीम अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया, बुखारी में भी मुस्लिम में भी रवायत मौजूद है, इत्तकी दावत अल मजलूम فإنه ليس بينها وبين الله حجاب, मजलूम की आह से बचो, मजलूम की कराह से बचो, जब उनका दिल टूटता है और टूटे हुए दिल से जब वो अपने अल्लाह को पुकारते हैं तो ये इन मजलूमों की आहें बराह रास्त अर्श इलाही से टकरा जाती हैं, अर्श इलाही तक पहुंचती हैं, अब मकबूल होती हैं, और अल्लाह ताला फिर अपना फैसला नाफिस कर देता है कि ऐसे ताकत में के नशे में चूर लोग, घमंडी मुतकब्बिरीन, अल्लाह उन्हें खाइब खासिर, जलील और नामुराद अब बेइज्जत करता है, इसलिए कि उसी के खजाने से सब कुछ मिला है, वही सबको देता है। आप मेरी तकरीर को ध्यान से सुनिए, मैं कहना क्या चाहता हूं, मेरे अल्फाज के पर्दे में कुछ और है जो मैं कहना चाहता हूं। इस वक्त पूरी दुनिया और हमारा मुल्क और फिर हमारा सूबा आप देख रहे हैं, आपके सामने अब तो दुनिया मुट्ठी में आ चुकी है, अब दुनिया की खबर एक कोने से दूसरे कोने तक पहुंचने में
एक मिनट भी नहीं लगता। बटन दबाओ, दुनिया देखो क्या हो रहा है। मशरिक में अगर कोई सांस भी लेता है तो मगरिब में उसके सांस की आवाज़ जाती है। अब तो यहाँ तक पहुँच चुकी है नौबत, कुछ छिपा नहीं। हालात कैसे हैं सबको मालूम। ईमान वाला आजमाइश और इम्तिहान की भट्टी में दहक रहा है, जल रहा है। आजमाइश और इम्तिहान पै दर पै मुसलसल अपना रूप बदल बदल कर, अपना भेष बदल बदल कर मुसलमानों की और ईमान वालों की आजमाइश हो रही है। अल्लाह आजमा रहे हैं। ये आजमाइश मिन जानिबिल्लाह हो रही है और अल्लाह ताला ये देखना चाहता है कि कौन है जो ईमान पर, आमाल पर, हिदायत वाले रास्तों पर, सिरात मुस्तकीम पर पूरी अजीमत के साथ, पूरी मजबूती के साथ जमा हुआ है। अब कौन है जो इन मुश्किल हालात में अपने मजहब, अपना दीन, अपनी शरीयत से रिश्ता तोड़कर अपने ईमान से हाथ धो बैठता है। मेरे अजीजों, हालात बहुत खराब। आपने सुना होगा कि इस वक्त मुल्क में एक नहीं, दो नहीं, 3 लाख मुस्लिम बच्चियां हैं जिन्होंने इर्तिदाद इख्तियार किया, मुर्तद हो गई हर जगह पर। और मुर्तद कैसे हुई? उन्होंने अपने मजहब को कैसे छोड़ा? यही दुनिया, यही नाजायज ताल्लुकात, यही मर्द औरत का इख्तिलाफ, जिसकी शरीयत ने शदीद मुखालफत की है, और यही यूनिवर्सिटीज और कॉलेजों का गैर मोहतात निज़ाम मुस्लिम बच्चियां गैर मजहब वालों के साथ अपने रिश्ते को जोड़कर इस्लाम का हार अपने गर्दन से फेंक कर जिंदगी गुजार रही है। कौन इनकी किसकी जिम्मेदारी है? कौन इनकी फिक्र करे? उलमा बयानात के जरिए, जलसों में, मदरसों में बैठकर दीन, ईमान, हया, पाकदामनी, इफ्फत को समझाते हैं, लेकिन हो रहा है दुनिया में। अल्लाह ताला की शान बेनियाज है, उसे कोई परवाह नहीं है। फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयकफुर। ईमान तो तौफीक से मिलता है, किस्मत से मिलता है। अल्लाह कहता है कि मैं बेनियाज हूं। वल्लाहु हुवल गनी व अंतुमुल फुकरा। अल्लाह बेनियाज है, तुम खुदा के मोहताज हो। अगर इस्लाम को छोड़कर गैर इस्लामी अकीदे को कोई इख्तियार करता है, अल्लाह की ताकत और कुदरत और उसकी खुदाई पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन एक मुसलमान के दिल में ये दूसरे अपने भाई मुसलमान का दर्द रहता है। इस तरह की खबरें जब आती हैं तो दिल कचोटता है, ये क्या हो रहा है? अल्लाह वही फरमाते हैं, अलैकुम अनफुसकुम, अपनी फिक्र करो, मजबूती से हिदायत पर जमे रहो,
ला यज़ुर्रुकुम मन ज़ल्ला इज़ा तदईतु, अगर तुम जम गए, तुम्हारे अंदर यकीन कामिल और अज़्म मुसम्मम आ गया, ला यज़ुर्रुकुम, दुनिया की कोई ताकत तुम्हें हिला नहीं सकती। यही तो हुआ, 1400 साल पहले के दौर को देखो, वहां के हालात को देखो, सहाबे-ए-किराम सिर्फ ईमान की बुनियाद पर कि उन्होंने बुतों का इनकार किया, उन्होंने अल्लाह के अलावा से होने का इनकार किया, बस यही तो उनका जुर्म था। और कौन सा जुर्म था? और उन्होंने एक खुदा को मान लिया और खुदा के आगे अपनी पेशानी ठेक दी और अल्लाह के बारे में उसने कह दिया जो होगा खुदा की मर्जी से होगा। इसके अलावा कौन जुर्म था, कौन सी गलती थी? लेकिन जुल्म सितम के कैसे कैसे पहाड़ उनके ऊपर तोड़े गए, किस किस तरह से सताया गया, चटाई में, बोरियों में लपेट कर आग लगा दी गई, सिर्फ इसलिए कि तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा छोड़ दो। लेकिन कोई सहाबी अपने पहाड़ से ज्यादा मजबूत ईमान से हटना तो दूर की बात, जर बाल बराबर खिसकना भी गवारा नहीं। जान जा रही है, जाएगी, वो तो मर नहीं है एक दिन, लेकिन दीन पर, ईमान पर और अल्लाह के और उसके रसूल के दिखलाए अब बतलाए हुए तरीके पर जमकर जो ईमान जो जान जाएगी, अर्श इलाही पर उसका इस्तकबाल होगा, रहमत इलाही उसका इस्तकबाल करेगी। जमे रहे, कैसे हालात आए? अबू बकर सिद्दीक, फारूक आजम, उस्मान गनी, अली इब्न अबी तालिब, कम सताए गए, कम पीटे गए? खुद जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कैसी मशक्क़त, हर लिहाज से फाका है, घर में कुछ नहीं, वतन से निकाल दिए गए, घर से बेघर कर दिए गए, 3 साल तक शाब अबी तालिब के अंदर जो मक्कतुल मुकर्रमा में एक जगह एक घाटी थी पहाड़ की, खानदान बनू हाशिम से बाइकाट किया गया, इनसे कोई शादी नहीं करेगा, इनको कोई सामान नहीं देगा, इनसे बै नहीं, तिजारत नहीं होगी, इनसे बात नहीं होगी, 3 साल तक कैसी मशक्क़त, औरतों के सीनों के दूध खुश्क हो गए, बच्चे बिलक रहे। सहाबा का बयान है कि भूख का आलम यह था कि उस पहाड़ी में एक सहाबी को इस्तिंजे की ज़रूरत पेश आई। फरमाते हैं कि जब मैं इस्तिंजे के लिए अंधेरा, तो ये लाइट रोशनी ये तो थी, उस ज़माना नहीं था वो, पेशाब इस्तिंजा के लिए बैठे, तो जब इस्तिंजा फरमाया तो फरमाते हैं कि मुझे अंदाज़ा हुआ कि यहाँ कोई चीज़ है जिस पर इस्तिंज पेशाब के कतरे या धार जा रही है। फरमाते हैं कि मैंने इस्तिंजे से फारिग हो करके जब उठाया और देखा तो एक चमड़ा था सूखा हुआ। फरमाते हैं कि चमड़े को मैंने उठाया, उसको धुला, धुल कर जलाया और जलाकर मैंने खाकर अपने भूख को मिटाया। क्या इससे भी ज्यादा मशक्क़त सोची जा सकती है? इससे भी ज्यादा कुर्बानी का तसव्वुर किया जा सकता है? इससे भी कड़े इम्तिहान के बारे में गौर सोचा जा सकता है? नहीं सोच सकते। लेकिन क्या हुआ, अपने ईमान पर, तवक्कुल अल्लाह पर, दीन पर जमे रहे और इतनी मजबूती के साथ जमे रहे, फिर अल्लाह ने
फिर हालात बदले, हालात बदल दिए, अब वही फाके वाले लोग जिनके घर में चूल्हे नहीं जलते थे, फाके पर फाके बच्चे भूख से बिलक रहे हैं, एक दौर अल्लाह ने उन सहाबा पर ऐसा जाहिर फरमाया कि हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मर्तबा रेशम का कपड़ा मेरे नाक पोंछने का रुमाल था, वो दौर आ गया। तो अपने रेशमी कपड़े से नाक साफ कर रहे हैं और अपना वो दौर याद कर रहे हैं कि हम लोग किस दौर से गुजरे, कैसे हालात से गुजरे। इसीलिए मैंने कहा था कि दुनिया में हालात उलट पलट होते हैं, कभी कुछ होते हैं कभी कुछ होते हैं, और ये निजाम कुदरत है, ये होता है और होता रहेगा। घबराने की जरूरत नहीं, डरने की जरूरत नहीं, अपने दीन पर, अपने ईमान पर, अपने आमान पर मजबूती के साथ जमे रहो। और सबसे बुनियादी चीज ये है, अपनी वजाकता के अंदर, इस्लामी वजाकता, शक्ल, हमारा लिबास, हमारा चेहरा हमें बतलाने की, अपना तारुफ न कराने की, जुबान से तारुफ कराने की जरूरत न पड़े कि मैं कौन हूं, हमारी शक्ल बता दे कि मैं कौन हूं। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही मुबारक सुन्नत है, नाम से मत पहचाने जाओ, अपनी जाहिरी शक्ल सूरत, अपने बुलंद किरदार, आला अखलाक के जरिए तुम्हारा तारुफ हो कि तुम कौन हो, गुलाम है और उम्मत है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे भाई, इस वक्त हालात कुछ ऐसे ही है, घबराने डरने खौफजदा होने की जरूरत नहीं। उत्तर प्रदेश में इलेक्शनी माहौल है और तकरीबन पिछले एक महीना होने को जा रहा है, मुख्तलिफ मरहलों में अलग अलग अजला में वोट का मरहला गुजर चुका, अब ये अपने आखिरी मरहले पर है, बल्कि यूं कहा जाए कि सिर्फ एक मरहला जो सातवां और आखिरी मरहला है, जिसकी वोटिंग 7 मार्च को होने वाली है, जिसमें आपका शहर बनारस और पूर्वांचल के मुख्तलिफ अजला हैं, और उसमें 7 फरवरी की सुबह 7 बजे से शाम 5 बजे तक वोट देने का अमल सिलसिला जारी रहेगा। ये वोट क्या चीज़ है, अगर आपको पिछले जुमे से अगले जुमे की तकरीर जहन में होगी तो मैंने उस जुमे को बड़ी तफसील के साथ वोट की अहमियत और इस जमहूरी हक जो हमें मिला है, इसकी तारीख और इसके पीछे हमारे बुज़ुर्गों की जो कुर्बानियां हैं, जिसके सदक़े में हमारा मुल्क जमहूरिया बना और जमहूरियत में मुख्तलिफ मज़ाहिब के बसने वाले इंसान जो हिंदुस्तान के अंदर बसते हैं, उनको हर तरह की मजहबी आज़ादी हासिल हुई और हर मजहब वाला अपनी मजहबी शनाख्त, अपने मजहबी तशख़्ुस के साथ साथ आईन हिंद के रोशनी में सूबाई और मरकज़ी इंतखाब में अपने हक के रायदही का इस्तेमाल करके हुकूमतों को बनाने, कुर्सी इख्तदार पर पहुँचाने और कुर्सी इख्तदार से फ़र्श पे बिठाने का इख्तियार इस अवाम मुल्क की अवाम को हासिल होगा, और तब से अब तक वो सिलसिला चल रहा है। आपको, हमको,
इस शहर के हर ऐसे शख्स को जो हुकूमत की नज़र में 18 साल के हो चुके हैं, जिनके नाम वोटर लिस्ट में आ चुके हैं, उनको अपने वोट और हक के रायदही का पूरा पूरा इख्तियार हासिल रहेगा। मैं फिर आपसे यही अपील करता हूँ जो दो जुमा पहले भी मैंने की थी कि कोई भी आदमी जिसके पास हुकूमती मेयार और शराइत के मुताबिक वोट करने का हक हासिल है, वो अपने इस हक को इस्तेमाल करने से गफलत न बरते। और औरतें भी पर्दे के एहतमाम के साथ पोलिंग बूथ पर जाएं और वोट दें, और मर्द भी जाएं और वो भी पूरे शौक के साथ वोट दें। एक मसला है यहाँ पर, और हमारी जो शहरी पैमाने पर कमेटी है, उलमा काउंसिल भी है, और भी दूसरी कमेटियाँ हैं, तंजीमें हैं, जो इन हसास मसाइल पर गुफ्तगू करती हैं, मशवरा करती हैं, जो असल में जो शहर के मुमताज़ उलमा और बाअसर उलमा हैं, उनकी मजलिस मशावरत अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कई मीटिंगें भी हुई इस सिलसिले में कि हम क्या करें और हम क्या पैगाम दें। तो हम वाज़ह तौर से तो किसी भी पार्टी के सिलसिले में वाज़ह नहीं कह सकते कि फ़लाँ को वोट देना है, फ़लाँ को नहीं देना है, ये तो आप खुद समझदार हो। बस ये है कि आप देखें कि कौन ऐसा मजबूत उम्मीदवार कैंडिडेट है जो फ़िरका परस्त ताकतों को ढकेल सकता है, और ऐसी नफ़रत फैलाने वाले टोलों को शिकस्त दे सकता है, तो आप उसका इंतखाब कीजिए। अब गौर कीजिए कि हमें किसका इंतखाब करना है। हर पार्टी के उम्मीदवार आपके सामने हैं, वो अवामी तरीक़े पर कोशिशें भी कर रहे हैं, रابطے बना रहे हैं, मीटिंगें हो रही हैं। मैं तो नहीं था इधर कई दिनों से, मैंने सुना कि इस इलाके में भी कुछ ज़िम्मेदार आए और अपनी कोशिश की, लेकिन फ़ैसला आपको करना है। मैं इस मेंबर से कुछ ये कहूँ कि फ़लाँ का नाम लेकर ये नहीं है, आप समझिए कि हमें किसकी तरफ अपनी ताईद का हाथ बढ़ाना है और किसके हक में अपने वोट की शहादत पेश करनी है। इसलिए कि मैंने उस जुमे में ये भी कहा था कि वोट की शरई हैसियत गवाही और शहादत की है, और ये गवाही और शहादत आपको पेश करनी है। हम दुआ करते हैं कि हमारे अंदर इज्तमाईत हो और हम अपने को मुख्तलिफ टोलों में बांटकर इंतशार का शिकार न हो जाएं और अपनी ताकत को ज़ाया कर दें। हम बट जाएं अलग अलग खानों में, जज्बात में आकर, और हमारा दुश्मन जिस रास्ते को अपने लिए क्लियर करके वो आगे निकल जाए। इसलिए इज्तमाईत भी हो, संजीदगी भी हो, वोट की अहमियत भी हो, आप खूब अच्छी तरह गौर करें। अभी दो दिन का मौका है, और अगर किसी को कुछ समझना होगा तो रابطہ कर सकता है, बात भी की जा सकती है। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे शहर में हर किस्म का अमन अमान कायम फरमाए, और इस इलेक्शन को हमारे लिए, पूरे सूबे के लिए और मुल्क के लिए अमन सुकून का ज़रिया बनाए। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين। एक मिनट, दो ऐलान करने हैं। पहला ऐलान तो ये है कि कल बरोज़ सनीचर इंशाअल्लाह जामिया इस्लामिया रौली तालाब में हस्बे मामूल ख
ختم بخاری شریف کی مبارک تقریب ہے اور بخاری شریف کی آخری حدیث کا درس حضرت مولانا مفتی ابو القاسم صاحب نعمانی محترم دارالعلوم دیوبند آخری حدیث کا درس دیں گے اور طلبہ کو نصیحت فرمائیں گے، اور اسی وقت جامعہ سے فارغ ہونے والے علماء قراء حفاظ کی دستار بندی اسی وقت ساتھ میں ہوگی، رات کے جلسے کا کوئی پروگرام نہیں ہے، میں آپ سے شرکت کی درخواست کرتا ہوں۔ اور دوسرا اعلان ہے، جامعہ اسلامیہ سے متعلق جو یہ ہے میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں، جامعہ اسلامیہ مدن پورہ وارانسی کے سبھی شاخوں میں یعنی محمود منزل، اشفاق نگر، مدنی مسجد، مسجد حمید بجردیہ میں 8 مارچ منگل سے داخلہ شروع ہو رہا ہے۔ جو حضرات اپنے بچوں کا داخلہ کرانا چاہتے ہیں اور جس شاخ میں داخلہ کرانا چاہتے ہیں، محمود منزل ہو، مدنی مسجد ہو، حمید ہو وغیرہ وغیرہ، اشفاق نگر، جس شاخ میں داخلہ کرانا چاہتے ہیں، صبح 9 بجے سے 12 بجے تک اپنے بچوں کو لے کر کے جائیں، وہاں ذمہ دار موجود ہوں گے اور پھر وہاں پر داخلہ فارم اور داخلے کی کارروائی ہو سکے گی 8 مارچ بروز منگل سے۔